अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हैं जी। उम्मीद करता हूँ सब ठीक हो गए, खैरियत से हो गए। तो चले जी गाइस, 5वीं वीडियो हो चुकी है जी स्टार्ट। जैसे कि आप जानते हैं ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਹਾਰਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਖਲੋਤਾ। ਹੁਣ ਬਾਰਿਸ਼ ਵੀ ਖਲੋ ਗਈ ਹੈ, ਧੁੱਪ ਨਿਕਲ ਆਈ ਆ ਤੇ ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਜਾਣਾ ਗੱਡੀ ਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੈਪਰ ਵੀ ਬੰਦ कर लिए। अब माहौल थोड़ा सा बन गया है, ठीक है जी। गड्डी भी आ गई समझ, तो जी अब इससे दौड़ाना ही है हमने। ब्रेक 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 मेरा भरा डबल सड़क देती उन्होंने भरा यार थले आने वो वाला हॉर्न देते हैं जो पाकिस्तान में होता है। पामा मामा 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 पामा मामा। ओए किधर जा रहा है यार अल्लाह के बंदे। और इस बार तो उन्होंने मोटरवे तुम्हें दी है उन्होंने। ओए इधर इधर ना 10 मोटरवे तो चढ़ना सीगा, एडे प्रोटोकॉल उन्होंने दिता तुम्हें। ओ चढ़ गई मोटरवे ते, ओ चढ़ गई ओ चढ़ गई ओ चढ़ गई ओ चढ़ गई। चल मेरा भरा मोटरवे ते। साढ़े ना तो ना डा ओए रिवर्स आए। पीछे आया तू मारा यार। ये पान किधर दिया नशेई है यार। ये चाह ना दी इतने। बस जाना पीछे को यार, ही आगे जाती है।